हेलो भाई लोग, मैं आपको बताता हूँ। ये अपना ट्रैक्टर है रॉयल किंग। और भाई इसके मैंने टायर डलवाए जो भाई जीएसटी में भाई पहले मिल रहे थे ये 41,000 के, और अब मिले ये हमको 40,000 के। नहीं, सॉरी सॉरी, 36,000 के टायर मिले हमको। ये 36, अभी इनके पुराने टायर भी है मेरे पास, बताता हूँ आपको वीडियो में। चलो, ये इसके पुराने टायर यहाँ पे पड़े, देखो। ये देखो, ये इसके पुराने टायर है। ये ये भाई पुराने टायर है इसके। देखो, कैमरा थोड़ा सही पकड़ना पड़ेगा। ये देख, ये अपने पुराने टायर है भाई, इसको काट के रख रखे अपन ने, ठीक है। और भाई ये अपनी निम्बी भी है पीछे, नींबू वींबू आते हैं वगैरह वगैरह जो भी। चलो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। बोलो जय श्री राम। और भाई ठीक है।